engineering from IIT. He did not take up any posh corporate job, but followed his first passion of teaching and setting up the Keystone Universe of Education in Ahmedabad. Really proud of you, sir, and congratulations, and looking forward to many more such ventures coming. Now I am going to start with line and hyperbola. Line and hyperbola. Hyperbola और line का क्या relation होता है? That we are going to discuss. Now in every curve we know that कि line या तो curve को cut करेगा या touch करेगा या completely outside होगा. यहाँ भी exactly सब कुछ same ही है. जैसा हमने एलिप्स में देखा था वैसा एग्जैक्टली हाइपरबोला में भी होगा. सो लेट्स नॉट वेस्ट मोर टाइम. आपने एलिप्स का वीडियो अब तक देख लिया होगा. यू नो एलिप्स. और एलिप्स में क्या मिलता था कंडीशन, कि अगर कोई लाइन टच करता है वो कंडीशन एलिप्स में भी काम आता था, हाइपरबोला में भी काम आएगा, पैराबोला में भी काम आता है, सर्कल में भी काम आता है. मतलब फॉर एवरी कोनिक वन थिंग इज क्लियर दैट अगर डी इक्वल टू जीरो हो तो लाइन विल बी टचिंग द कर्व, D greater than 0 होगा तो line will be intersecting the curve, और D less than 0 होगा तो imaginary root आएगा, मतलब there will be no intersection at all. And that's about this hyperbola and line. तो जब line को हमने tangency का condition लगाया था तो हमें tangent का equation मिला था ellipse में, if you remember, y equal to mx plus minus under root a square m square plus b square. एलिप्स में लाइन का इक्वेशन था, टेंजेंट का इक्वेशन था y इक्वल टू mx प्लस माइनस अंडर रूट a स्क्वायर m स्क्वायर प्लस b स्क्वायर. हाइपरबोला के केस में क्या हो जाएगा, इफ यू रिमेंबर व्हाट आई टोल्ड इन द वेरी बिगनिंग दैट b स्क्वायर विल बी शिफ्टेड विद कन्वर्टेड टू माइनस b स्क्वायर. तो अगर मैं इसको माइनस b स्क्वायर कर देता हूं तो दिस विल बिकम टेंजेंट टू द हाइपरबोला. So this is equation of tangent to the hyperbola in slope form. Pen is giving some issue. Please bear with me. So this is called slope form of tangent. Slope form of tangent. फिर point form के बात आती है. Point form तो आपको पता है सीधा सीधा क्या होता है point form. तो point form is t equal to zero. Point form is t equal to zero. Point form का मतलब क्या होता है कि point of contact आपको given है, like find tangent at x1 y1. और tangent at x1 y1 की बात करेंगे तो we know that we use point form. और point form क्या होता है, t equal to zero. ये t equal to zero क्या होता है, t मिलता है जब s में आप कुछ transformation करते हैं. s क्या होता है, ऐसा होता है पूरा जो इक्वेशन है कोनिक का सब कुछ एक साइड ले आओ विच इज इक्वल टू जीरो जैसा दिखने लगे तो दैट LHS इज कॉल्ड S. उसमें x स्क्वायर का टर्म होगा, y स्क्वायर होगा, xy होगा, फिर x y और कांस्टेंट होगा. तो अगर मैं x स्क्वायर को xx1, y स्क्वायर को yy1, x को x plus x1 by 2, y को y plus y1 by 2, xy को
xy1 plus yx1 by 2. ये सब मैं पुट करूंगा तो आई विल गेट इक्वेशन ऑफ टेंजेंट इन पॉइंट फॉर्म। तो अगर स्टैंडर्ड वाले हाइपरबोला की बात करें तो एक्स स्क्वायर को xx1, y स्क्वायर को yy1 इक्वल टू 1 काम करता, और थर्ड होता था अपना पैरामेट्रिक फॉर्म। पैरामेट्रिक फॉर्म, इफ यू रिमेम्बर, पैरामेट्रिक फॉर्म ऑफ टेंजेंट मींस टेंजेंट एट पैरामेट्रिक पॉइंट। अब पैरामेट्रिक पॉइंट आपको पता है a sec थीटा b tan थीटा होता है, तो x x1 की जगह x इंटू ए सेक थीटा माइनस y y1 की जगह b tan थीटा इक्वल टू 1। नाउ सी, ये a और a कैंसिल हो जाएगा, b और b कैंसिल हो जाएगा, सो व्हाट डू वी गेट इज x by a sec theta plus y by b tan theta equal to 1. That is equation of tangent to the hyperbola. अब इनके examples की जहाँ तक बात है, तो मैंने ellipse में examples किए हुए हैं, तो watch that video. All these are exactly same way. तो उसमें आपको double काम नहीं करना पड़ेगा. Ellipse अगर clear है तो hyperbola भी clear हो गया. Questions में we will solve other. But in chapter exercise mein, I'm not going to solve any such question here. So these are basically equation of tangents to the what? Equation of tangents to the hyperbola. Jo first wala hai, wo sirf aur sirf x square by a square plus y, minus y square by b square equal to 1 ke liye. Jo second t equal to 0 hai, wo to har conic ke liye. Aur third jo hai, wo again standard hyperbola ke liye. अब टेंजेंट के बाद एक कॉन्सेप्ट आता था डायरेक्टर सर्कल का। डायरेक्टर सर्कल क्या हुआ करता था? इट वाज लोकस ऑफ अ पॉइंट जहां से टेंजेंट्स आर ऑलवेज परपेंडिकुलर टू ईच अदर। एक पॉइंट से दो टेंजेंट बना सकते हैं, वो दोनों टेंजेंट अगर आपस में परपेंडिकुलर है तो ऐसे पॉइंट के लोकस को डायरेक्टर सर्कल बोलते हैं। सर्कल में डायरेक्टर सर्कल होता था एक कॉन्सेंट्रिक सर्कल जिसका सेंटर सेम होगा, कॉन्सेंट्रिक है, और रेडियस रूट टू टाइम्स हो जाएगा। आपको वीडियो देखना पड़ेगा फॉर मोर डिटेल्स। पैराबोला, पैराबोला में डायरेक्टर सर्कल वाज एक्चुअली डायरेक्ट्रिक्स ऑफ द पैराबोला। डायरेक्ट्रिक्स के किसी भी पॉइंट से टेंजेंट्स बनाओगे वो आपस में परपेंडिकुलर ही होंगे, एंड उनका कोड ऑफ कॉन्टेक्ट क्या था, इफ यू रिमेम्बर, was a focal chord. Ellipse में डायरेक्टर सर्कल क्या था? X square plus y square equals x square plus y square equal to a square plus b square था। यहाँ क्या हो जाएगा? A square minus b square. So this would be the director circle of the standard hyperbola x square by a square minus y square by b square equal to 1. And now I have a point कि भाई अगर a greater than b हुआ तो कोई problem नहीं, लेकिन अगर a less than b हो गया तो क्या? अगर a less than b हो गया then what will happen? तो सम ऑफ यू से सर बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर कर देंगे, सम ऑफ यू से सर उसका मॉड ले लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर आया तो ये सेकंड वाले केस में ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर विल बी नेगेटिव, एंड वी नो दैट कि एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर का वैल्यू नेगेटिव तो नहीं हो सकता, और इसलिए ऐसा कोई डायरेक्टर सर्कल बनेगा ही नहीं। There will be no director circle if a is less than b. So this is true for all the cases. अब अगर सही आता है, x square plus y square positive number आता है तो बनेगा, negative आता है तो नहीं बनेगा। तो you can say कि a greater than b में ऐसा होगा और a less than b में no director circle. So if you draw the hyperbola in which a is less than b, so it will be something like this. Ab is hyperbola pe you cannot draw any two tangents which are actually perpendicular to each other, wo possible hi nahi hoga,
मिनिमम एंगल जो होता है वो इफ यू सी तो ये एंगल या फिर ये एंगल, तो अगर आप ड्रॉ करोगे तो 90 वाला केस कभी भी नहीं आएगा। तो ऑलवेज रिमेम्बर कि दिस इज अ स्टैंडर्ड फॉर्मूला, यू डू नॉट हैव टू टेक मॉडुलस। मॉडुलस लेने का होगा तो आपको बताया जाएगा कि भाई इसका मॉड लेना होता है। सो दिस वॉज अबाउट टेंजेंट टू द हाइपरबोला। थैंक यू।